हे गाइस, बहुत दिनों के बाद आज यूट्यूब में आया और बहुत दिन हो गया मेरा यूट्यूब चैनल में वीडियो भी नहीं डाला। कुछ प्रॉब्लम हो गया मेरा, इसके वजह से मैं वीडियो दे नहीं पा रहा हूँ। और फाइनली आज हम एक ब्लॉग बना रहे हैं। आज से कोशिश करूँगा डेली वीडियो डालने के लिए। सो आप लोग देखते रहिए मेरा वीडियो मेरा चैनल पे, कुछ ना नहीं। तो मेरा स्कूटी थोड़ा ख़राब हो गया, उसका साउंड जो अलग सा निकल रहा है, इसके लिए आज बनाने के लिए हम लोग जा रहे हैं। तो अभी आप लोग देखो साउंड जो कैसे निकल रहा है एक्सीलेटर में, थोड़ा इंजन से कुछ साउंड आ रहा है। इसके लिए हम लोग अभी बनाने के लिए जा रहे हैं। इधर से एक्सीलेटर दबाओ, थोड़ा कुछ साउंड आ रहा है, पहले जैसा नहीं रहा। अभी बनाने के बाद आप लोग को दिखेगा कैसा होता है और साउंड ठीक होता है कि नहीं होता है। चलिए अभी हम लोग निकल रहे हैं जाने के लिए। अभी पहले मेरा स्कूटी रिपेयरिंग करेगा और उसका बाद थोड़ा घूम के आएगा। उधर छोटा मोटा राइड होगा टुडे हम दोनों के लिए। तो मैं कोशिश करूँगा अच्छा कंटेंट लाने के लिए आप लोगों के लिए। और मेरा इतना एक्सपीरियंस भी नहीं है बोलने के लिए, थोड़ा शर्म भी लगता है, मतलब क्या बोलूँ। फिर भी वीडियो बनाने का बहुत मन है यूट्यूब में और मैं बनाता भी था। कुछ प्रॉब्लम के वजह से मैं यूट्यूब में रेगुलर नहीं हो पा रहा हूँ। और आज से मैं डेली कंटेंट लाने के लिए वीडियो लाने के लिए मैं कोशिश करूँगा। तो आप लोग मेरे सपोर्ट में रहना, मेरे को सपोर्ट करना, वही मैं चाहता हूँ। थोड़ा मोटा मोटो ब्लॉग भी करेगा। ये वो अरुणाचल है उस तरफ। ये हम लोग का मतलब ये बॉर्डर है असम का, वो वाला अरुणाचल है। इधर हम लोग अभी जा रहा है। अभी पहुंचने वाला हो, ज़्यादा दूर नहीं है, लगभग हम लोग का घर से 10 किलोमीटर होगा। इधर हम लोग मेरा स्कूटी रिपेयरिंग करने के लिए आ रहे हैं। इसका साउंड थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है।
গাড়ি ওলাইছে না কয়টা ওলাইছে ওলাইছে মাল কি तो लगाओ एक्सेलेटर दे